भविष्यवाणी हमें मिल गई। अब हम अपना धर्म कर्म आरंभ करें। You are under arrest. Don't move. क्यों छोटे? कर कहाँ से जाओगे? भविष्यवाणी में देकर निश्चित कर लो कि इसकी माता की आयु समाप्त हो चुकी है। कल इसी समय हम पाठ फेंकेंगे और इसकी माता के प्राण निकाल लेंगे। जो आज्ञा प्रभु। प्रभु, जिस पन्ने पर इसकी माता की आयु लिखी थी वो पन्ना इसने फाड़ दिया है। देख। जियो छोटे, जियो। अपनी माता के प्राण बचाने के लिए तूने कितनी तकलीफ उठाई, कितने दुख झेले। हम बहुत प्रसन्न थे। और उस दिन ब्रह्मदेव ने जो हमारे मुंह से आयुष्मान भवा कहलवाया था, उसी दिन ब्रह्मदेव ने तुम्हारी माँ को 100 वर्ष का जीवन दान दिया था। वो जबान हमारी थी, आवाज ब्रह्मदेव की थी। ब्रह्मदेव के फैसले के आगे हम कुछ भी नहीं। माता, नमो नमः। फूल जैसी मुस्कान तेरी, कर दे नहीं काट छोड़ देते हो सैंडी यहाँ आया कम सैंडी